दोस्तों, इस बंदे के पास एक ऐसी बाइक है जो बिना ड्राइवर के चलती है। जैसे ही ये बंदा बाइक को कहता है कि जाओ और जल्दी से पेट्रोल डलवा कर आओ, तो ये बाइक खुद स्टार्ट होकर पेट्रोल पंप पर चली जाती है और पेट्रोल पंप वाला देखकर चौंक जाता है। उसे लगता है कि कोई भूत बाइक चला रहा है। जैसे ही इस बाइक में पेट्रोल डालता है तो बाइक उसे पैसे देकर वहां से चली जाती है। फिर बाइक वाला बंदा अपने बालों की कटिंग करवाने दुकान में जाता है। तभी एक ठेले वाला बोलता है कि बाइक साइड में लगाओ, ये रास्ता आने जाने का है। तो बाइक वहां से स्टार्ट होगा, खुद साइड हट जाती है, जिसे देखकर ये लोग चौंक जाते हैं और बाइक के पास आकर देखने लगते हैं और बाइक को चोरी करने का प्लान बनाते हैं। दोस्तों, आगे क्या हुआ पार्ट 2 देखने के लिए कमेंट में पार्ट 2 लिखे और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे बहुत मजा आने वाला है।